जी तो दोस्तों, आप देख रहे हैं electronics.urdu। तो आज की वीडियो में हम चाइना CRT टीवी रिपेयर तैयार करेंगे। आज की इस वीडियो में हम चाइना CRT टीवी को रिपेयर करेंगे और देखेंगे इसके अंदर क्या फॉल्ट है। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो मैं अभी इसको चालू करता हूँ और देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। ठीक है जी, तो मैं अभी इसको चालू करने लगा हूँ। तो मैंने इसको चालू कर दिया है, आप ये देख सकते हैं मैंने इसको चालू कर दिया है। लेकिन आप ये साउंड सुन सकते हैं किस तरह से इसका साउंड आ रहा है। ये इसकी LED वगैरह ग्लो नहीं कर रही, लेकिन इसका साउंड जो है वो आवाज़ दे रहा है। ठीक है जी, इसका साउंड हल्की सी आवाज़ दे रहा है, लेकिन इसकी LED कोई ग्लो नहीं कर रही। तो आज हम इस फॉल्ट को रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। तो मैं अभी इसको खोलता हूँ और फिर हम देखते हैं। सही है जी, तो मैं अभी इसको खोलता हूँ। मैंने इसका कवर खोल दिया है। आप ये देख सकते हैं कि इसके अंदर मिट्टी बहुत ज़्यादा इसके अंदर मिट्टी बहुत ज़्यादा है। इसका रीज़न ही मिट्टी की बनी होगी। ठीक है जी, आप देख सकते हैं इसके अंदर जाल वगैरह और मिट्टी ज़्यादा है बहुत। तो पहले मैं इसको अच्छी तरह से साफ़ कर देता हूँ। ठीक है जी, किट को मैं फ्रेश कर देता हूँ और उसके बाद हम देखते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सही हो गया जी, तो पहले मैं किट को साफ़ कर लेता हूँ अच्छी तरह से ना, फिर हम देखते हैं। जी तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने टीवी को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। सही हो गया जी, तो इसकी जितनी भी वायरें हैं जो मेरे अभी इस काम की नहीं है, तो फ़िलहाल वो मैं निकाल देता हूँ। जिस तरह के डिकासिंग की हो गई, जितनी भी वायरें हैं पावर की हो गई, सही है, और इसके अलावा साउंड की हो गई, इसके अलावा कीपैड की हो गई और आई की हो गई। ये जितनी वायरें मैं इसको निकाल देता हूँ। निकालने के बाद ये किट हमारे साथ फ्री हो जाती है। तो उसके बाद इसको चालू करने के लिए हम इसको अलग से पावर देंगे। वो मेरे पास ये वायर पड़ी है, तो ये लगा लेते हैं पावर की। सही हो गया जी, तो मैं अभी इसको सीधा कर लेता हूँ। सही हो गया जी, तो मैं किट को सीधा करता हूँ। तो मैंने अभी किट को सीधा कर लिया है। तो अब हम इसको चालू करके चेक करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि मैं अभी इसको पावर में लगाने लगा हूँ और फिर देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। ठीक हो गया जी, तो मैं अभी इसको पावर में लगाने लगा हूँ। तो मैंने इसको पावर में लगा लिया है। सही हो गया जी, तो अब हमारा जो फर्स्ट काम है वो यही है कि हम इसके 200 जो वोल्टेज होते हैं, AC के जो 200 वोल्टेज होते हैं, हम वहाँ से सप्लाई से चालू करेंगे। सही हो गया जी, तो हम सप्लाई से चालू करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। सही हो गया जी, तो मैं भी इसको सप्लाई से चालू करके वोल्टेज चेक करते हैं। तो अब हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं। सही हो गया जी, तो ये पावर की वायर है, तो यहाँ पर वोल्टेज सही आ रहे हैं 200। ठीक हो गया जी, 175 वोल्ट आ रहे हैं, 70-75। ठीक हो गया। यहाँ से फिर यहाँ पर फ्यूज़ लगा हुआ है, ये भी सही है, यहाँ तक ओके आ रही है। अब DC पे आ गए हम। DC डायोड के बाद हम देखते हैं बड़ा जो मेन कैपेसिटर है, वहाँ पर जाकर देखते हैं वहाँ पर कितने वोल्टेज आ रहे हैं, वो देख लेते हैं पहले। ये हमारा मेन कैपेसिटर है, फिल्टर कैपेसिटर, उस पर देखते हैं बड़े वाला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके वोल्टेज बहुत कम है, बहुत ही वोल्टेज कम आ रहे हैं, 100 वोल्ट आ रहे हैं। तो ये बहुत ही वोल्टेज कम है, ये नामुनासिब वोल्टेज है। तो बहरहाल हम इससे आगे भी जाते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। लेकिन ये वोल्टेज जो है वो बहुत कम है। तो पहले हम क्या करेंगे, इस कैपेसिटर को निकालते हैं और देखते हैं कि इसके वोल्टेज कम क्यों है। वैसे अगर यहाँ पर 250 तक भी आते तो हम मान लेते, लेकिन ये 100 तक वोल्टेज आ रहे हैं। इसका मतलब यही है कि हमारा कैपेसिटर 100% ख़राब है, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, हमारा कैपेसिटर 100% ख़राब है। तो पहले हम इस कैपेसिटर को निकालेंगे और उसके बाद हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। ठीक है जी, तो कैपेसिटर तो हमारा 100% ख़राब है, वो तो क्योंकि वोल्टेज के हिसाब से ही बता रहा है 100 से भी कम है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ कोई स्पार्किंग भी नहीं मार रहा। सही हो गया जी, तो बहरहाल मैं अभी इस कैपेसिटर को निकालता हूँ, आपके सामने निकालता हूँ मैं। सही हो गया, तो आपके सामने मैं इस कैपेसिटर को निकालता हूँ और देखते हैं कि इस कैपेसिटर में क्या फॉल्ट है, या कैपेसिटर ख़राब है या कोई और। लेकिन 100% जो फॉल्ट नज़र आ रहा है वो कैपेसिटर का ही है। तो मैं कैपेसिटर को बाहर निकाल देता हूँ और उसके बाद हम देखेंगे, क्योंकि ये 100% फॉल्ट कैपेसिटर का ही है। क्योंकि यहाँ पर सप्लाई बहुत ज़्यादा कम मिल रही है, हमें इतनी नहीं मिलनी चाहिए, इसे कम से कम थोड़ी सी जो हो।
जो हमें पीछे से मिल रही है उतनी तो आनी चाहिए ना। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ से फटा भी हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये फटा भी हुआ है, सही हो गया जी। तो बहरहाल मैं अभी इसको चेंज करता हूँ। ये आप देख सकते हैं 400 450 वोल्ट और 150 UF माइक्रोफैड। तो मैं अभी इसको चेंज करता हूँ। चेंज करने के लिए मैं ये लेके आता हूँ दूसरा, ठीक है जी। मैं बर्नी से ये निकालता हूँ क्योंकि वैसे तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा। तो वो मैं लेके फिर आपको मैं दिखाता हूँ, सही हो गया जी। तो वो मैं कंडेंसर लेके आता हूँ जी। तो दोस्तों ये मैं कंडेंसर लेके आया हूँ। तो ये 450 वोल्ट और 150 UF है, सही हो गया जी। ये मैंने किसी किट में से निकाला है, 400 वोल्टेज और 150 UF। आप इसमें देख सकते हैं ये 450 वोल्ट और 150 UF है, और जो मेरे हाथ में है वो 400 वोल्ट और 150 UF है। लेकिन आप इसकी साइज़ में देख लेंगे, साइज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। हमें साइज़ का कोई नहीं, हमें चाहिए होता है कि इसके UF सही तरह से हो। अगर UF हमारे सही होते हैं तो वो फिर चल जाता है, सही है ना। क्योंकि यहाँ पर जो वोल्टेज आते हैं वो हमारे 300 तक आते हैं, ठीक है जी। तो 300 तक के ये हमारा बर्दाश्त कर जाएगा, क्योंकि ये 400 वोल्ट का है तो ये बर्दाश्त कर जाएगा। अगर ये इसको पीछे से ज़्यादा बिजली आती है, जैसा कि 200-250 की साइड पर हमारे 300 से ऊपर वोल्टेज आते हैं, तो फिर जाके हमारे इधर 400 से ऊपर हो जाएंगे, तो ये फिर ख़राब हो सकता है। वरना कोई इसका इशू नहीं है। लेकिन ये ज़्यादा ख़राब तो नहीं होगा, क्योंकि ये अच्छा है। ये 400 वोल्ट और 150 UF का है, और ये बेस्ट भी है। तो अब हम इसको लगाते हैं, सही होगा जी। तो मैं आपके सामने इसको लगाता हूँ। तो मैं अभी आपके सामने इसको लगाता हूँ, ये आपको दिखाता हूँ मैं। ये आप देख लें, इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल करना है। ये वाइट वाली साइड है, तो ये यहाँ पर है, तो आप लोगों ने इस तरह लगाना है। अगर किसी बंदे ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी जो मैंने इसके कंडेंसर के बारे में बताया हुआ है, तो आप वहाँ पर भी जाके विज़िट कर सकते हैं और वहीं पर आप देख सकते हैं, सही हो गया जी। आप वहाँ पर भी देख सकते हैं, मैंने कंडेंसर के बारे में बताया हुआ है, सही हो गया जी। तो अगर आपको कंडेंसर के बारे में कुछ भी मालूम नहीं है, तो आप वो वीडियो देख के इसको बआसानी लगा सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये वाइट पट है, तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर वाइट है, तो हम इसको ऐसे लगाएंगे। तो ये देख लें, मैंने इसको यहाँ पर बिठा दिया है। अब पीछे से मैं इसकी सोल्डिंग मारता हूँ। अब मैं यहाँ से इसकी सोल्डिंग मारता हूँ, वो भी आपके सामने मार रहा हूँ, ये देख लें। तो अब हम इसको सोल्डिंग मार रहे हैं। यहाँ पर कम से कम भी हमें 250 से ऊपर ही मिलने चाहिए, कम नहीं मिलने चाहिए। 250 से ऊपर मिलने चाहिए, 300 290 इतने होने चाहिए कम से कम। कम से कम क्या बात कर रहा हूँ, कम से कम, ठीक है जी। वैसे तो इसमें 300 से ऊपर होते हैं, 300 से ऊपर, लेकिन कम से कम भी इसके अंदर 300 तक तो आने चाहिए। जब ये इस पर 300 वोल्ट आते हैं तो फिर जाके हमारा टीवी चालू होगा, वैसे तो चालू नहीं होने वाला ये। तो इस वजह से ये इसका हमें 100% इसमें डाउट था कि हमारा कंडेंसर ख़राब है। इसकी रीज़न ये थी कि इधर वोल्टेज कम आ रहे थे, इधर वोल्टेज बहुत कम आ रहे थे, तो इस वजह से मैंने इस कंडेंसर को चेंज कर रहा हूँ। असल में मेरे पास लाइट का भी बहुत इशू है, लाइट बहुत डिम आ रही होती है हमारी, तो इस वजह से बहरहाल हमने अपना जो काम है वही करना है, जो इसका तरीक़ेकार है, जो हमारा काम करने का जो तरीक़ेकार है हम उसी हिसाब से काम करेंगे। लेकिन मेरा कागज़ भी गर्म नहीं हो रहा, इतना मेरा कागज़ भी हीटअप नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसका काम कर रहा हूँ, कोशिश करता हूँ कि हो जाए हमारा, सही है जी। तो मैंने इसकी सोल्डरिंग मार दी है। तो अब हम इसको दोबारा पावर में लगाते हैं और फिर इसके वोल्टेज चेक करते हैं और देखते हैं कि इसके वोल्टेज कितने आ रहे हैं। अब तो मैंने इसको फिर पावर में लगा लिया है, तो मैं अभी इसको दोबारा पावर में लगाता हूँ, ठीक है जी। तो मैंने इसको पावर में लगा लिया है, दोबारा हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं, सही है क्या जी। तो अब हम इसके दोबारा वोल्टेज चेक करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसके वोल्टेज अभी ओके हो गए, जो इसके वोल्टेज का जो प्रॉब्लम था वो भी ओके हो गया है, सही हो गया जी। अभी इसके वोल्टेज 300 तक आ रहे हैं, ठीक है जी। ये मैंने 250 पे सिलेक्ट किया हुआ है, अब ये 190 250 तक आ रहा है, 300 तक आ रहा है, ठीक है जी। 250 कह रहा था, 300 तक आ रहा है, क्योंकि मैंने 250 पर सिलेक्ट किया हुआ है।
अभी इसके वोल्टेज 300 तक आ रहे हैं। तो अब हम क्या करते हैं कि इसको चालू करते हैं और देखते हैं। तो अब हम इसके आउटपुट में वोल्टेज चेक करते हैं। सही हो गया जी। तो अब मैं इसके आउटपुट के वोल्टेज चेक करता हूँ 110 के। ठीक हो गया जी, 110 के वोल्टेज सही आ रहे हैं। सही हो गया जी। उसके बाद हमारे जो 5 वोल्ट बनने चाहिए वो हम चेक कर लेते हैं। इसके 5 वोल्ट बन रहे कि नहीं बन रहे आई के, वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो हमारे 5 वोल्ट भी बन रहे हैं। तो अब मैं टीवी को चालू करके देखता हूँ और देखते हैं कि हमारा टीवी चालू होता है कि नहीं होता। तो मैं भी इस टीवी को चालू करने लगा हूँ। तो मैं भी इसको चालू करने लगा हूँ। ठीक है जी। तो मैंने अभी इसको चालू कर लिया है। तो अब हम इसके फ्रंट में चलते हैं और देखते हैं कि हमारा टीवी चालू हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं भी इसको फ्रंट में चलता हूँ और फ्रंट से देखते हैं। ठीक हो गया जी। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमारा टीवी चालू हो गया है जी। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा टीवी अभी चालू हो गया है। सही हो गया जी। तो ये मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप लोग मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़।